रुको रुको, बाइक करो तो भाई को सीख के जाओ। तो भाई अभी जो बाइक से आवाज़ आती है ना, जो नए नए राइडर होते हैं वो डर जाते हैं कि कहीं मेरी बाइक में कोई खराबी तो नहीं आ गई। तो भाई ये ना बिल्कुल नॉर्मल है। अभी जो आवाज़ है ना, ये ना इंजन से नहीं आती है। सबको लगता है इंजन से आती है, ये इंजन से नहीं आती है आवाज़, क्योंकि इंजन को ना ऑयल जो है वो ऑलरेडी कूल करता है। ये जो आवाज़ आती है ये आती है बाइक के एग्जॉस्ट से, क्योंकि एग्जॉस्ट में ना कोई भी कूलिंग सिस्टम नहीं होता। अब ऐसा क्यों है कि एग्जॉस्ट से आती है लेकिन इंजन से नहीं आती? अब इंजन से इसलिए नहीं आती ना क्योंकि इंजन जो होता है ना वो ऑयल कूल्ड होता है और एयर कूल्ड होता है। तो वहाँ पे जो मेटल पार्ट एक्सपेंड करते हैं ना, उनका कूलिंग सिस्टम काफी सही होता है, जो कि ऑयल की वजह से, हवा की वजह से हो जाता है। लेकिन एग्जॉस्ट में ऐसा नहीं हो पाता, तो जिसकी वजह से जो मेटल पार्ट एक्सपेंड करते हैं ना, जब वो कॉन्ट्रैक्ट करते हैं ना, बाइक जब खड़ी होती है ठंडा होने के लिए, माइक्रोस्कोपिक लेवल पे ना थोड़ा फ्रिक्शन जनरेट होता है, जिसकी वजह से चटकने की आवाज आती है, क्योंकि वो एक दूसरे के साथ वापस से अलाइन हो रहे होते हैं, ठंडे करके एक्सपेंड से कॉन्ट्रैक्ट कर रहे होते हैं। अब नहीं, कोई भी डरने की बात नहीं है, काफी नॉर्मल होता है, हर बाइक में होता है, कितनी भी नई हो कितनी भी पुरानी हो। तो अगर कोई नया राइडर है ना, उसे डरने की जरूरत नहीं, आपकी बाइक में कोई खराबी नहीं है। इसे ना तुम ऐसे सोच लो कि भाई छोटे छोटे जो माइक्रोस्कोपिक लेजेंड्स है ना, वो आपकी बाइक को अगली राइड के लिए रेडी कर रहे हैं, दैट्स ऑल।